नमस्कार मित्रों, जय भारतवर्ष। आज व्यायाम करते करते मुझे हिचकी आनी शुरू हो गई, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको एक ऐसे नुस्खे से अवगत करा दूं जिसे यूज़ करके, जिसे प्रयोग करके आप हिचकी से तुरंत निजात पा सकते हैं। क्योंकि होता क्या है कि किसी किसी को तो हिचकी आती है 5-10 मिनट, उसके लिए तो थोड़ा सा आसान होता है, लेकिन किसी किसी की हिचकी 2-2 3-3 घंटे तक चलती है। तो उसके लिए बड़ी समस्या हो जाती है कि 2-3 घंटे बाद उसकी छाती में बड़ा दर्द होना शुरू हो जाता है। तो अब जब हिचकी आपको आ रही है तो कैसे उसे ख़त्म करना है? आपने करना क्या है कि अपनी किचन में जाना है, किचन में आपके पास हल्दी पड़ी होगी, उसका पाउडर पड़ा होगा। आपने वो हल्दी का पाउडर लेना है और उस पाउडर को 1 चम्मच मुँह में डाल लेना है। इसके साथ ही आपको 1 ग्लास गर्म पानी का आपके साथ आपके पास में रखना है और जैसे ही आपने उस हल्दी को मुँह में डाला तो वो गर्म पानी आपको 1 ग्लास पी लेना है ऊपर से। आप देखेंगे कि आपकी हिचकी 1 सेकंड 2 सेकंड के अंदर गायब हो जाएगी। अब इसमें विशेष चीज़ जो देखने वाली है वो ये है कि आपको जो हल्दी है वो मार्केट से जो मसाले आते हैं वो नहीं यूज़ करनी है, वो नहीं प्रयोग करनी है। आपको अपनी हल्दी की गांठें लानी है और उसको चक्की से पिसवाना है हमेशा। आज से इस सूत्र को लिख लें, अपनी हल्दी आप खुद पिसवाएंगे, मसाले यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि मसाले में मिलावट होती है। मसाले वाली हल्दी से आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, इसलिए खुद पिसवा कर यूज़ करें। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार मित्रों, जय भारतवर्ष।